गुड मॉर्निंग, जय माता दी। कैसे हैं यूट्यूब फैमिली? उम्मीद करते हैं आप लोग अच्छे होंगे, स्वस्थ होंगे, मस्त होंगे। मेरा नया नोज पिन देखिए, मेरा लुक चेंज हो गया होगा। आप लोग भी सोचते होंगे कि वही है क्या, क्योंकि सबको बोला है कि मेरा ये नोज पिन पहनने से लुक चेंज हो गया है। तो गाइस बताइए कैसी लग रही हूँ मैं। आप लोग को तो मैं बताने ही भूल गया, मैंने यूट्यूब चैनल में आप लोग का स्वागत है। आज पूजा वूजा कर लिए, नाश्ता हो गया है, बस चले खाना बनाने। तो हम लोग का आज रेसिपी है पुलाव, और तो इसीलिए खाने का मन है। पुलाव चले जा रहे बनाने। आप लोग कैसे बनाते हैं आप बताइएगा जरूर, और हम लोग कैसे बनाते हैं ये आप लोग दिखाएंगे। आप लोग पूरा वीडियो देखिएगा, फुल वीडियो, और प्लीज़ सब लोग सब्सक्राइब करिएगा। अच्छा लगेगा, शायद की बात से अच्छा ही लगेगा ये वीडियो। गाइस चलते हैं, अपना खाना जल्दी से बना लेते क्योंकि मेरा हस्बैंड का आने का टाइम हो जाएगा। इसलिए गाइस आप लोग बने रहिए, अब मैं किचन में जाकर के आपको सारा कुछ बताती हूँ। प्याज, गाजर, लाल मिर्च, जीरा से ये है। गाजर, प्याज, लाल मिर्च, जीरा सभी चावल इसमें पुलाव बना रहे हैं। आप लोग पता नहीं, देखिए हम लोग को पुलाव कैसे बनाते हैं आप लोग बताइएगा कि क्या पुलाव आप लोग ऐसे ही बनाते हैं। चावल घी में भून रहे हैं। पुलाव हम लोग बना रहे हैं। चावल चिकन का रस बुला गया है, अपना इसका सब्जी बना रहे हैं। नमन खा रहा पूरा मस्ती से एकदम, देखिए आइस। अच्छा बना बेटा? ये भी रेडी हो रहे ड्यूटी जाने के लिए, जूता पहन रहे हैं, खा लिए हैं, इसके बाद जूता उता पहने ड्यूटी जाने के लिए रेडी हो रहे हैं। नमन तो खा रहा है, जल्दी खाओ बेटा। इसको टीवी नहीं मिल रहा है इसलिए लेट से खा रहा है, मोबाइल देख रहा था। मोबाइल देखते खाने में इसको टेस्टी बुझाता ना नमन।